तो गाइस अब मैं निकल रहा हूँ दीदी को लंच देने के लिए लाइब्रेरी के लिए। पता नहीं पढ़ा ही रहेगा पूरे दिन। जब भी देखते होगे लोग क्या होता है इसी पोजीशन में मिलता है। गाइस अब देखो पता नहीं हमारा ना फ्रिज खराब हो रहा है बार बार क्या दिक्कत आ रही है इसके अंदर समझ नहीं आ रहा। अभी कभी चल जाता है कभी बंद हो जाता है। अभी इसका कंप्रेसर बदलवाया था 2850 रुपये लगा। तो गाइस हम सोच रहे इस फ्रिज को बदल ही ले। देखो बिल्कुल खराब हो रहा है। 13 साल हो चुके हैं गाइस इस फ्रिज को। तो हे गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आज की शुरुआत हो रही है 9 बजे और गाइस अभी तक मैं नहाया नहीं। आज सुबह आज तो जल्दी उठ गए गाइस और सब नहा लिए हैं। मानसू भी नहा लिए, मम्मी भी नहा रही है अभी और पापा भी योगा कर रहे। दिखाता हूँ आपको। ये देखो गाइस पापा योगा कर रहे हैं। कहाँ जा रहा है तू सुबह सुबह? हाँ गाड़ी देंगे तुझे, बाइक तो देंगे। तो गाइस मान लो तो दुकान खोलने जा रहा है और पापा तो अभी योगा कर रहे हैं और गाइस मैं अभी भी नहाऊंगा और दीदी तो चली गई आज सुबह सुबह। अरे बताइए उनकी चीज में कहाँ जा रहा है तो? हवाबाजी पापा निकालते हैं, ज्यादा आवाजी हो गई तो। अच्छा बताइए बात। नहीं भाई क्यों बताएंगे हम। बाय। गाइस ये तो गए दुकान खोलने और गाइस अब हम जाते हैं नहाने। तो गाइस अब मैं नहा लिया हूँ और मैंने नाश्ता भी कर लिया है और टाइम देखो क्या हो रहा है, 12 बज रहे हैं। गाइस जल्दी उठने का फायदा तो बहुत है। और गाइस अब पापा का लंच देने जा रहा हूँ, दीदी का लंच, क्योंकि दीदी यार लंच यहीं भूल गई थी, जल्दी जाना था उसको, तब उसको लंच देने जा रहा हूँ। और ये देखो ये लाश अभी वैसे अच्छा दिखाएगा। अच्छा दिखाएगा मेरा भाई। क्या हो गया? कपड़े पहने कर भाई। बेको क्या होता है? एडिट चलेगी अब, प्राइवेसी नाम की तो कच्ची। तो मम्मी देखो ये रही। और मम्मी ठीक हो? गाइस मम्मी की चल रही तबीयत खराब, तो मम्मी की किसी इतना बोल नहीं रही किसी से। क्या हो गया गाइस? तुमसे पूछना चाहती है, पब्लिक जनता जानना चाहती है हमारी मम्मी इतनी शांत क्यों है। गाइस मम्मी के पैरों में प्रॉब्लम चल रही है और गाइस अब निकलते हैं दुकान पर। पहले पापा को लंच देंगे फिर दीदी के लिए निकलते हैं। दीदी के लिए थोड़ा दूर जाना पड़ेगा तो निकलते हैं गाइस। तो गाइस अब मैं निकल रहा हूँ दीदी को लंच देने के लिए लाइब्रेरी के लिए। तो गाइस निकल रहे हैं। देख लो धूप अभी गर्मी कितनी हो रखी है। अभी पता है एंगल सेट नहीं हो रहा था, इससे मेरा एंगल सेट नहीं हो रहा था बिल्कुल भी। तो मैंने एक भाई को रोक के मैंने कहा भाई देखना एंगल सेट हो गया। कह रहे हाँ भाई ठीक है चलो। मैंने कहा थैंक यू भाई। तो भाई जब मैंने एंगल तो सेट करवा लिया, निकल रहा हूँ। अरे भाई निकलने दो यार, निकलने दो। निकल गए। येलो लाइट हो रही है, ग्रीन हो जाएगी क्या? हाँ रेड हो गई, कोई नहीं क्रॉस। With the ocean as my guide, top down riding, let the west coast vibes collide. तो गाइस अब ग्रीन लाइट होने वाली है, ऊपर देख सकते हो और अपना निकल रहे हैं यहाँ से। हो गई गाइस ग्रीन लाइट, निकल रहे हैं अब। चलो भाई चलो। निकल चुके हैं गाइस, बस अब पहुंच जाएंगे 5 से 10 मिनट के अंदर, ज़्यादा दूर नहीं है। पता नहीं भाई इतना जाम क्यों रहता है दिल्ली के अंदर। ये हमारी जब तब सुबह निकल जाओ, रात के निकल जाओ, तब जाम मिल जाएगा आपको। बस एक अर्ली मॉर्निंग निकलोगे तब तो बिल्कुल रोड खाली रहेंगे, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग तो इतनी भीड़ होती नहीं है। सवार दूं कि नहीं बाहर दूं। ए भाई चलो चलो चलो। अरे भाई
थोड़ी देर गाइस मेरे को दुकान पे बैठना पड़ा क्योंकि पापा कहीं गए हुए थे, फिर पापा आ गए वहां से, अब मेरे को बाइक मिली तब मैं आया हूँ बाइक लेकर। Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. गाइस अब मैं दीदी की लाइब्रेरी पहुंचने वाला हूँ, बस 1-2 मिनट का रास्ता रह चुका है यहाँ से। ये हर जगह पता नहीं क्या दिल्ली जल बोर्ड का काम चल रहा है, हर जगह मेरे एरिया में भी, इधर पे सारे लाइन से देखते हुए आ रहा हूँ मैं, पूरे उस पे दिल्ली जल बोर्ड लग रहा है, दिल्ली में पानी आने वाला है सही। गाइस अब हम गए पहुंच, अब 1 मिनट दीदी को कब नीचे जाकर कॉल करता हूँ। पहुंच गए अभी गाइस मैं पहुंच चुका हूँ मैं। अभी एक बार दीदी को कॉल करते हैं। तो गाइस ये दीदी आ चुकी है, इसका लंच ले रहे आया था मैं, और देखो हालत क्या हो रखी है, पूरी गर्मी में पूरे बाल देखो तेल ले लंच तो निकाल। ये गाइस इसके लंच भूल गई थी सुबह। हाँ भाई, अब भाई गर्मी में देने आए, खा लेना बाय। पैसे तो नहीं लेके आया मैं, अरे कैसे क्या दिया था टम्बलर? वो तो मम्मी ने मेरे को यही दिया। मैं तो जीरा आलू कह रहा था फ्राई करने की, कह रही भिंडी बना दी थी, मैंने भिंडी ठीक है, चल ठीक है बाय, चल ठीक है बाय। तो गाइस दीदी को लंच तो दे दिया, मैं जा रहा हूँ घर, ठीक है। तो गाइस लंच तो दे दिया, अब काम हो गया, मैं यहाँ से फ्री। और गाइस एक काम और करना है अभी पापा के साथ बैंक जाना है मुझे, वो काम भी है। तो का पहला काम तो हो चुका है, दीदी को लंच देना। अब गाइस निकल रहे हैं यहाँ से घर के लिए। तो गाइस कितनी आज गर्मी हो रखी है, मेरा 2 मिनट में तेल निकल गया, मतलब बाइक में 10 मिनट भी नहीं, 10 से 12 मिनट भी नहीं चले ढंग से, और ऐसे गर्मी पसीने आ रहे हैं बस पूछो मत। अरे हो जाए यार, ये तो जाम बहुत है इधर की साइड है ना। गाइस अभी बता पूरा सीन हो गया, मेरी फोन की स्टोरेज फुल होकर मैं ब्लॉग रिकॉर्ड कर रहा था, वो पता रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, और वहां से आधे रास्ते में बोलते बोलते है पूरी मेहनत खराब हो गई। इतना भी बढ़िया पता स्टोरेज एकदम से फुल हो गया, मैंने पूरी वो बिन जो होता है ना फोन के अंदर रिसेंटली डिलीटेड होता है, वो भी स्टोरेज ऑक्यूपाई करता है इतनी ज्यादा, 20-30 GB तो मेरे बिन में ही पड़ी थी, वो मैंने पूरा उड़ा दिया। अब बताओ मेरे यार पूरी मेहनत थोड़ी वैसी बेकार ही चली गई। बताओ ब्लॉग शूट हो रहा था अच्छा खासा, वो अपनी बचपन वाली जिंदगी बढ़िया थी। बचपन में कुछ नहीं था, स्कूल जाओ, खाओ पियो, ट्यूशन जाओ, पढ़ो, प्रोजेक्ट बनाओ, वो खेलो कूदो, मस्त रहो। अब गाइस बड़े हुए, बड़े होने की जिंदगी, बड़े होने पर है ना करियर की टेंशन, स्ट्रेस, कॉलेज वगैरह, क्या आगे लाइफ में करना क्या है, बहुत स्ट्रेस हो जाता है गाइस। ऐसा लगता है बचपन वाली जिंदगी ज़्यादा बेटर थी। अरे क्या कर रहा है ब्रेक, आवाज बैठा है भाई गाड़ी में। ओहो ट्रैफिक वाले भी खड़े हैं कॉप्स। गाइस कॉप्स भी आजकल बड़े हैं, ट्रैफिक पुलिस वाले भी आजकल चश्मे वश्मे लगा के खड़े रहते हैं भाई, कह नहीं सकते ट्रैफिक पुलिस वाले। और आजकल तो पता है यूनिफॉर्म में नहीं, सिविल में रहते हैं, हाथ देते के पास वो दिल्ली पुलिस की ग्रीन कलर की जैकेट होती है, उसे पहन लेते हैं, बस उसे देख के दिखा के ओ पता भी नहीं लगता भाई ट्रैफिक पुलिस वाले हैं। भाई एक दिन मेरे साथ हो गया, मेरे को लगा मैं तो ऐसे जा रहा था नॉर्मल, ओ भाई वो ट्रैफिक पुलिस वाले ने हाथ दे दिया। मैं कह रहा सर, मैंने कहा आप कौन सर, आप कह रहे ट्रैफिक पुलिस से हूँ, दिख नहीं रहा। मैंने कहा है, उसने वो जैकेट पहन रखी वो ग्रीन से कलर की। उस दिन पता लगा भाई ये ट्रैफिक पुलिस वाले भी आजकल धप्पा कर देते हैं, तभी रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करना जरूरी है। क्रिसपाल ब्लॉग्स है चैनल का नाम, क्रिसपाल ब्लॉग्स सब्सक्राइब कर दियो गाइस। अब मैं दुकान पे तो आ गया गाइस, लंच देके, वहाँ से आते आते आधा घंटा लग गया मुझे। अब देखो हालत क्या हो रखी है, ये देखो हालत कितनी बुरी हो गई। तो गाइस ये लड़का है, क्या नाम है तेरा? लक्की। आज के व्लॉग में दिखेगा तू। चैनल सब्सक्राइब कर दियो और करवा दियो लोगों से भी। और गाइस पापा काम कर रहे हैं अभी। और गाइस मिलते हैं अभी आपसे घर पहुंच के थोड़ी देर में। तो गाइस मैं दीदी को लंच देकर तो घर आ चुका हूँ
और गाइस मैं उन्हें घर आकर सो गया था क्योंकि थक गया था बाहर से आके। और गाइस देखो अब टाइम क्या हो रहा है, 4 बज रहे हैं। और रिमोट दे दे। अरे ले रिमोट, पता नहीं पड़ा ही रहेगा पूरे दिन। जब भी देखते होगे लोग ही कहते हैं कि इसी पोजीशन में मिलता है ये। मैक्रोनी बना ले मेरे भैया। क्या भाई दोबारा बोलो, आवाज नहीं आ रही। मैक्रोनी बना ले मेरे भाई। लुगाई है क्या भाई? ये पल्ला रख, ये मतलब तुम पल्ले ये ढक लेते हो अपनी बात से भाई। मैं नहीं मेरे भाई ये। जाना अब कहाँ जा? अब मूवी बन रही है गाइस देख रहे हो कितना बदतमीज है ये। गाइस मम्मी से मिलवाते हैं, मम्मी क्या कर रही है अभी। गाइस मम्मी तो फोन पे बात कर रही है किसी से। तो गाइस चलते छत पे, देखते क्या हो रहा है। आज ऊपर कोई आया नहीं आया, बहुत दिन हो गए छत पे गए हुए। डूडी डूडी डम। अरे हे गाइस अभी तो फिलहाल कोई नहीं। गर्मी देखो कितनी गंदी हो रखी है। ऊपर ही है सूरज बिल्कुल, देख रहे कितनी गंदी गर्मी हो रही है। मैं तो गलती आ गई ऊपर। ये कौन बोल रहा है पापा पापा? गाइस पड़ोस में हमारी बच्ची, एक बच्ची रहती है श्रुति, वो करती रहती है, चिल्लाती रहती है पूरे दिन। गाइस चलते नीचे, ऊपर तो धूप हो रही है और कोई भी नहीं आया अभी। अरे भाई गर्मी बड़ी खतरनाक है। हमने मम्मी ये मैक्रोनी के लिए कह रहा था, मम्मी से क्या कि हमने चावल बनवा दिए। ठीक है भाई अब तो गाइस पुलाव खा रहे हैं। देखो टाइम क्या हो रहा है हमारा, लंच का टाइम क्या हो रहा है। देखो 5:20 हो रहे हैं। लोग 1 बजे खाते हैं खाना, 2 बजे, और गाइस हम खाते हैं 5 बजे। 5:30 होने जा रहे हैं। मतलब कि लोग इस टाइम चाय का टाइम हो जाता है और ये इसका तो टाइम ही नहीं है। बढ़िया बने। तो गाइस शाम हो चुकी है और टाइम देखो क्या हो रहा है, 8:15 हो रहे हैं। और गाइस देखो अभी ये देखो एक्टिंग कर रहा है, सोने की अभी जा रहा था मैं छोटे। गाइस देखो सोने की एक्टिंग कर रहा है, पर ये सोने भाई मुझे यार सुबह से आ रहा था। ओहो क्या करके आया भाई? बहुत काम यार, सुबह दवाई लेने गया था। अच्छा दवाई लेने गया था भाई। और क्या काम करे सर, और बता दो यार तुझे क्या पता। अच्छा बहुत कुछ यार। गाइस देख रहे हो कितना झूठ बोल रहा है ये। सुबह से ये देख रहे हो कि व्लॉग में ऐसे ही पड़ा हुआ था और अभी पड़ा बस सुबह। अब वो थोड़ा सुबह शॉर्ट्स में पड़ा था, फिर जीन्स पहन लिए। चल रहा घूमने, चल रहा बाहर। गुजर जाती वीरों की इज्जत, मरने का डर हो। भाई पर तुम तो पालो। मम्मी देखो बर्तन मांज रही है हमारी। और अब क्या आज क्या बना है खाने में देखते हैं गाइस। आज बना है गाइस आलू शिमला मिर्च। चलो बढ़िया सब्जी बनी है। फेवरेट सब्जी है। मन खुश हो गया ना? दिल गार्डन गार्डन हो गया हमारा। बस अभी बनाई पतले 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 फुल के तो खाना खाओ। बनाओ बनाओ फटाफट। गाइस अब देखो पता नहीं हमारा है ना फ्रिज खराब हो रहा है बार बार। क्या दिक्कत आ रही है इसके अंदर समझ नहीं आ रहा। अभी कभी चल जाता है कभी बंद हो जाता है। अभी इसका कंप्रेसर बदलवाया था, 2850 रुपये लगाए थे। अब मैकेनिक बोल रहा है कि इसको है ना गर्म पानी रखो, गर्म पानी रख दिया, थोड़ा हल्का फुल्का चलने लगा है, हल्का फुल्का हल्की कूलिंग कर रहा है। और बाकी जो ये तो जमा नहीं रहा बिल्कुल। फ्रिजरेटर तो बिल्कुल ख़राब हो चुका है, पता नहीं ऊपर का तो जमा ही नहीं रहा बिल्कुल भी। तो गाइस हम सोच रहे इस फ्रिज को बदल ही ले। देखो बिल्कुल ख़राब हो रहा है ये। 13 साल हो चुके हैं गाइस इस फ्रिज को। तो गाइस आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं आपसे कल। अगर गाइस आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और गाइस ऐसे वीडियोस के लिए बने रहना। तो गाइस मिलते हैं आपसे कल, बाय।